गुड मॉर्निंग गाइस। हम लोग आज इस साल का पहले पिकनिक मनाने जा रहे हैं। कहाँ जाते हैं आप लोग को बताएंगे। देखते हैं कहाँ स्पॉट अच्छा है, वहाँ जाके पिकनिक बनाएंगे, आप लोग को दिखाएंगे। आप लोग भी हमारा साथ मजा लीजिए। हाँ, ये स्कॉर्पियो बहुत पुराना, बहुत पुराना, बहुत पुराना। आगे से राइट साइड जाएंगे, डीफू रोड, डीफू दीमापुर रोड। राइट साइड में 4 लेन बन रहा है, डीफू दीमापुर रोड। डीफू दीमापुर रोड जैसे जाएंगे। बाजार हो गया, हल्दीघाटी बाजार, इसको पारोखोआ भी बोलते हैं। यहाँ से थोड़ा आगे जाके लेफ्ट साइड में आकाशी गंगा है, इधर भी 4 लाइन बनेगा, सब पेड़ और काट रहा है। कार्बी आंगलॉन्ग बॉर्डर मिल जाएगा। ये लेफ्ट साइड में आकाशी गंगा, ये आकाशी गंगा का गेट। इधर में एक छोटा सा वाटरफॉल है।
হা 150 টকা কৰি দিলে এতিয়া দিব লাগে না আহি পেলাই দিব লাগে বাইকৰ কিমান বাইক 20 টকা তো এইটো 50 টকা হ'ব লাগে গাড়ী 150 टका बेसी होल ना ये गेट है अंदर जाने के लिए 4 व्हीलर के लिए 150 रुपया और बाइक के लिए 20 रुपया 150 रुपया थोड़ा ज़्यादा ही है हमको लगता है बहुत साल बाद आया बहुत चेंज हो गया इसमें देखते हैं यहाँ पे गाड़ी रखते हैं तो छाँव है ये देखिए पीछे पहाड़ है यहाँ पे हम लोग आए हैं এটা ঢুকে লক কর মোবাইল হাতে রাখো না পরে দেখো বান্দর ঠিক তো মোবাইল দে हम लोग पहले वाटरफॉल देख के आते हैं फिर मंदिर जाएंगे देखो कैमरा किंतु बांदर खावा मार ये मंकी है देखिए बैठा हुआ है बहुत डेंजरस है ये देखिए इधर में भी है इधर भी है इधर में बहुत सारा बंदर है थोड़ा देख के चलना पड़ेगा हर पेड़ों पे बंदर ही बंदर बैठा हुआ है बंदर इधर वाटरफॉल जाने का रास्ता है बहुत डेंजर है पत्थर ही पत्थर है ये देखिए ऊपर से वाटरफॉल कितना सुंदर नज़ारा है।
पहले हम लोग बचपन में आते थे बाइक लेके तो यहाँ में नहाते थे, अभी तो नहाना बंद हो गया, इधर सब बंद कर दिया, तो विकेट बना दिया। सोचा था वाटर शो में नहाएंगे, लेकिन वो व्यवस्था तो है ही नहीं यहाँ पे। देखिए ये नज़ारा, यहाँ का कुछ ऐसा नज़ारा है, सुंदर है पूरा। बहुत एकदम मस्त जगह है, पूरा पत्थर ही पत्थर है, ऊँचा तक पत्थर है। एकदम ऊपर से पानी आता है। तो पानी आके यहाँ से नीचे से आगे तो यहाँ आगे जाता है। कितना मछली है, पानी का आवाज़ भी है, कितना मस्त लगता है। ऊपर से आता है। मछली पकड़ा है, देखो। ये इधर में एक पार्क बनाया है, इधर जाके देखते हैं, चलिए। इधर आके आराम से समय बिता सकते हैं, सब तरफ बैठने का जगह बनाया है, एकदम शांति शांति। बारिश का सीजन में ये वाटरफॉल का पानी, जो झरना है, झरना का पानी बहुत बढ़ जाता है, तो ये यहाँ पे आता है पानी। अभी तो बारिश नहीं है इसलिए पानी कम है।
ये बहुत पुराना स्ट्रक्चर बना हुआ था, अभी का कुछ आया हुआ है। देखिए कितना सेंचुरी का है पता नहीं। ये देखिए पुराना जमाने का ये गणेश जी का मूर्ति है, ये भगवान हमेशा भगवान का मूर्ति है। देखिए ये बनाया कितना पुराना है हमको पता नहीं, लेकिन है बहुत साल पुराना होगा। तो यहाँ से कुछ ऐसा नज़ारा दिखता है। ये शिव मंदिर